आज हमको पढ़ना है हार्ट साउंड। हार्ट साउंड बेसिकली 4 प्रकार का होता है, लेकिन आपके एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग 2 प्रकार का होता है। कौन कौन सा? लब साउंड और एक डब या फिर डब साउंड। लब साउंड को बोलते हैं फर्स्ट हार्ट साउंड, डब साउंड को बोलते हैं सेकंड हार्ट साउंड। ये हार्ट साउंड आता कब है? ये हार्ट साउंड आता है कि आपकी हार्ट के अंदर ना वेल्व्स होती हैं, इन वेल्व्स के ओपन और क्लोज होने की वजह से साउंड प्रोड्यूस होता है। इन वेल्व्स का फंक्शन क्या होता है? इन वेल्व्स का फंक्शन होता है कि आपके हार्ट के अंदर ब्लड का एक ही डायरेक्शन में फ्लो कराना, मतलब कि प्रिवेंशन ऑफ बैक फ्लो। ठीक है, अब ये वेल्व्स कितनी होती हैं? 4 होती हैं। कौन कौन सी? ट्राइकस्पिड वेल्व, बाइकस्पिड वेल्व, आयोर्टिक वेल्व एंड पल्मोनरी वेल्व। पहला आता है ट्राइकस्पिड वेल्व एंड बाइकस्पिड वेल्व। जब मेरी क्लोज होती है तो मेरा साउंड आता है फर्स्ट हार्ट साउंड, जिसको हम क्या बोलते हैं? लब बोलते हैं। जब आयोर्टिक वेल्व और पल्मोनरी वेल्व क्लोज होती है तो मेरा सेकंड हार्ट साउंड आता है, जिसको हम क्या बोलते हैं? डब या फिर डब बोलते हैं। ठीक है, इसको हम किससे सुन सकते हैं? इसको सुन सकते हैं स्टेथोस्कोप से। लब साउंड और डब साउंड के बीच का जो गैप होता है वो होता है 0.3 सेकंड का।